जी तो गाइस इस वक्त आप देख सकते हैं हमारा जो बेस ट्रेबल सर्किट है वो बिल्कुल जो है वो रेडी है वर्क करने के लिए। और इसके अंदर इस वक्त पावर जारी है। आप देख सकते हैं ये पावर सप्लाई है, एलईडी ऑन है और सिस्टम हमारा जो है वो ऑन है। आप ये देख सकते हैं मैं पोटेंशियोमीटर को टच करता हूँ तो हमें साउंड भी आता है स्पीकर में से। इसको लगाने से पहले आपने एक चीज़ मेक श्योर करनी है कि अगर आप इसको हाई एंड सिस्टम के अंदर यूज़ कर रहे हैं तो आपने ये जो सर्किट आप देख रहे हैं रेगुलेटर सर्किट है 7812 और 7912, इसको आपने ज़रूर यूज़ करना है क्योंकि अगर आप इसमें डायरेक्ट यूज़ करेंगे तो इसके अंदर जो जीनर डायोड है वो 12 वोल्ट्स के ऊपर ऑपरेट हुए हुए हैं, ये ख़राब हो जाएंगे। अगर तो जीनर डायोड आप इसके अंदर 24 वोल्ट्स वाले लगाते हैं तो फिर भी ये किट जो है वो चल जाएगी। लेकिन अगर 12 वोल्ट्स वाली जो कि इसमें बिल्ट इन आते हैं जीनर डायोड, अगर आप डायरेक्टली इसके साथ जो हाई पावर सप्लाई है, मतलब कि ये वाला जो एम्पलीफायर है ये तकरीबन 70 वाट्स डीसी के ऊपर ऑपरेट होता है, तो क्या होगा कि ये बर्न आउट हो जाएंगे और आपकी किट को भी नुकसान पहुंच सकता है। तो ये वाला जो सर्किट है ये आपने ज़रूर बना लेना है। एक सिंपल सा 2 रेगुलेटर्स हैं, आपने नेगेटिव वोल्टेज 7912 और 7812, पॉजिटिव वोल्टेज रेगुलेटर वाला जो सर्किट है आपने इसके अंदर ज़रूर यूज़ करना है। तो चलिए अब इसका साउंड टेस्ट करते हैं। जी तो गाइज़ इस वक्त हमारी जो बेस ट्रेबल किट है वो इस एम्पलीफायर के साथ अटैच्ड है। किसी भी तरह की कोई नॉइज़ हमें सुनने को नहीं मिल रही। ये मोबाइल फ़ोन है जो कि मैंने इसके साथ अटैच किया हुआ है। ये हमारा वॉल्यूम कंट्रोल है, ये बाकी बैलेंस और बेस कंट्रोल्स वगैरह आप ये देख सकते हैं, सुन सकते हैं कि मैं जब इस पोटेंशियोमीटर को हाथ लगाता हूँ तो हमें स्पीकर से थोड़ी सी जो साउंड है वो आती है, बट इट्स नॉट अ प्रॉब्लम। जब आप इसको किसी भी केस में लगाएंगे तो ये चीज़ जो है वो ग्राउंड हो जाएगी और इसका कोई भी ऐसा इशू नहीं होगा। इसका एक और तरीका भी ये होता है कि आप जो ये यहाँ पर जो मेटल होती है पोटेंशियोमीटर्स के ऊपर, अगर आप यहाँ पर वायर अटैच करके इन चारों पॉइंट्स को कॉमन कर दें, आपने मे भी देखा भी हो एम्पलीफायर्स के अंदर, और उस एक पॉइंट को ग्राउंड के साथ जो है वो अटैच कर देंगे तो भी आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो अभी मैं म्यूज़िक इनपुट इसको देता हूँ, म्यूज़िक ऑन करता हूँ और हम इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो चेक करते हैं। So guys, this is the volume control. This is the balance control. ये हमारा बेस कंट्रोल है। And this is the treble control. ओके गाइस, अब मैं अपना जो माइक्रोफोन है वो स्पीकर्स के पास ले जाके आपको इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो चेक करवाता हूँ। बेस मैं इंक्रीज़ करता हूँ तो आपको नज़र आएगा, सुनाई देगा कि बेस जब मैं इंक्रीज़ करूँगा तो अच्छा खासा साउंड के अंदर चेंज होगा। नाउ द ट्रेबल। गाइस इस वक्त बेस भी मैक्सिमम पे है और ट्रेबल कंट्रोल जो है वो भी बिल्कुल मैक्सिमम के ऊपर है और साउंड जो है इतना ज़्यादा इस वक्त नहीं हुआ हुआ। आप हेडफोन्स का यूज़ करेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा इसकी साउंड क्वालिटी का। इस वक्त ट्रेबल मैंने बिल्कुल लो पे किया हुआ है। ट्रेबल को इंक्रीज़ करता हूँ तो आप देखेंगे कि कितना ज़्यादा ट्रेबल जो है वो बढ़ जाएगा।
So here's a secret YouTube hack I learned to skyrocket your YouTube growth using YouTube Shorts. जी तो गाइस आपने देखी इस एम्पलीफायर की और इस जो बेस टोन कंट्रोल है उसकी वर्किंग। अभी जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें ये जो एम्पलीफायर आप देख रहे हैं इसकी मैं डिटेल में आपको जो साउंड क्वालिटी है उसका रिव्यू दूंगा, और इसका जो डिज़ाइन है अगर आप वहाँ पर जाकर देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर पड़ा हुआ है www.oxtix.com पर आप देख सकते हैं। इस एम्पलीफायर के डिज़ाइन वहाँ पर मौजूद है और आप इसको खुद भी बिल्ड कर सकते हैं। सो गाइज़ यही था इस वीडियो में। सो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट में आपने ज़रूर फीडबैक देना है और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। सो गाइज़ सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर।